एक आवाज गौर से सुनना, मैं चुप होऊंगा तो आपको खर्र की आवाज सुनाई देगी। तो ये जो घर की जो आवाज आ रही है ना, ये आवाज आती है। देखो यहाँ पे जो फैन होता है ना एसी का, ये देखो ब्लोअर का फैन जो होता है, ये क्या होती है, यहाँ पे लगा होता है। इधर ग्लव बॉक्स आप ओपन करोगे ना तो यहाँ पे होता है, छोटा सा फैन होता है, वो घूमता है। तो इसका आने का रीजन क्या होता है, जो उसका कैलिब्रेशन होता है ना, वो कई बार जो होता है वो खराब हो जाता है, जिसकी वजह से ये आवाज आती है। अब एक बार ठीक करा चुका हूं मैं, लेकिन उसके बाद ये प्रॉब्लम रिपीट हुई है, तो ये दोबारा एक बार मैं ठीक कराऊंगा। तो मैं ये आप लोगों के साथ शेयर इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप लोगों को पता होना चाहिए कि अगर ऐसी खर्र की आवाज आ रही है, फैन की आवाज आ रही है, तो वो क्यों आ रही है।